घोड़ा चला जाता है। ये राक्षस बहुत खराब होता है। तभी एक तितली रानी आती है और जाने की कोशिश करता है, पर बुढ़िया ने पुल का रास्ता खोल देता है। तभी वो गिर जाती है। तभी एक तितली को नीचे फेंकती है और रास्ता खुल जाता है। इस लड़की के साथ ऐसा हो जिसे देखने के बाद आपको होश उड़ जाएगा। जैसे ही देखती है दिमाग लगाने लगती है। लड़की ने एक रस्सी में बांध के सोना नीचे लटकाया। जैसे ही राक्षस ने पकड़ने गया वैसे ही गर्म पानी में जाके गिर पड़ा और छटपटाने लगा। तो वीडियो पसंद है, वीडियो को एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना।